हेलो एवरीवन, वेलकम टू माय चैनल। आज मैं बना रही हूँ बिहार की बहुत ही पॉपुलर रेसिपी लिट्टी चोखा। लेकिन इसे मैं फ्राई लिट्टी करके बना रही हूँ। तो वैसे तो बिहार में लिट्टी बहुत ही तरीक़ों से बनती है। फ्राई करके भी बनती है, भुने हुए आग पे, कुकर में, कढ़ाई में, अवन में, आप बहुत तरीक़ों से इसे बना सकते हैं। तो आज मैं इसे फ्राई करके बना रही हूँ और ये समोसे कचौरी सभी को फेल कर देती है। ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है खाने में और ये खास तौर पे सफ़र में या टिफ़िन वगैरह में ले जाने के लिए बहुत ही अच्छा होता है, क्योंकि ये 2-3 दिन तक ख़राब नहीं होती है। तो चलिए इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। तो इसे बनाने के लिए सबसे पहले हम इसका आटा लगा लेंगे। तो मैंने यहाँ पे 500 ग्राम आटा ले लिया है। मैंने अपने अकॉर्डिंग आटा लिया है, मुझे जितना बनाना है। और इसमें हम सबसे पहले नमक ऐड करेंगे। तो नमक थोड़ा सा कम ही ऐड करेंगे, टेस्ट के हिसाब से भी थोड़ा कम ही, क्योंकि हम इसके स्टफिंग में भी नमक डालेंगे। और अब यहाँ पे थोड़ा सा मैं अजवाइन डाल रही हूँ और थोड़ा सा कलौंजी सीड्स, जिसे मंगरेला बोलते हैं। और हम इन सबको अच्छे से हम मिक्स करेंगे आटे में। और उसके बाद इसमें तेल या घी, जो भी आपको पसंद हो वो यहाँ पे डाल सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे तेल डाला है और उसे अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे तेल को आटे में, क्योंकि मोयन जो डालने से ना हमारी जो लिट्टी है वो काफ़ी खास्ता बनेगी और एकदम कड़क नहीं रहेगी। और अब इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डालकर हम इसका एकदम सख्त आटा लगाएंगे, क्योंकि लिट्टी का आटा ना हमेशा सख्त ही लगता है। तो इसे देख सकते हैं यहाँ पे मैंने बहुत ही सख्त गूंधा है, मतलब ये हल्की सी टाइट है, एकदम कड़ी होती है। अब इसे ढक कर रख देंगे। और सबसे पहले बैगन टमाटर का चोखा बनाएंगे, क्योंकि लिट्टी का मज़ा चोखा के बिना अधूरा रहता है। तो चोखा बनाने के लिए सबसे पहले यहाँ मैंने बड़े साइज का बैंगन ले लिया है और इसे थोड़ा सा तेल से ग्रीस करेंगे। और साथ में टमाटर को भी हम तेल से ग्रीस कर देंगे। तेल से ग्रीस करने से होगा ये कि इसके छिलके ना भुनने के बाद एकदम ईजिली निकल जाएंगे। तो बस इसे कट करेंगे, कट करके चेक करेंगे कि इसमें कीड़े वगैरह अंदर हैं कि नहीं हैं। और उसी में हम मिर्ची लहसुन को भी डाल के भून लेंगे, आग पे पका लेंगे। और यहाँ देख सकते हैं मैंने इसमें 3 कट लगाया है। और जब फ्रेश बैंगन होते हैं ना तो उसमें कुछ भी नहीं होता है, कीड़े वगैरह नहीं होते हैं। सीजन के बाहर वाले बैंगन शायद होते हैं ना, उसमें कीड़े वगैरह निकलते हैं। इस बैंगन में कुछ भी नहीं निकला। तो मैं अब दोनों कट में मिर्ची लगाऊंगी और एक कट में लहसुन लगा दूंगी। और इसे हम गैस पे भून लेंगे, क्योंकि वैसे तो जनरली इसे आग वगैरह पे भूनने से ना काफ़ी अच्छा टेस्ट आता है, लेकिन हम लोगों के पास आग अवेलेबल नहीं होती है, तो इसे हम गैस पे ही भूनते हैं। और अब साथ में टमाटर भी मैं रख दूंगी और इसे भुनने के लिए थोड़ी देर के लिए छोड़ दूंगी। और एक साइड हम क्या करेंगे, सत्तू की फिलिंग बना लेंगे। तो जब तक ये भून रही है तब तक हमारी सत्तू की फिलिंग भी बनकर रेडी हो जाएगी। बीच बीच में इसे भी हम चेक करते रहेंगे, उलटते पलटते रहेंगे। और यहाँ सत्तू की फिलिंग बनाने के लिए मैंने ये 200-250 ग्राम की पैकेट थी, इसमें से मैंने आधी सत्तू ले लिए हैं। तो करीब 150 ग्राम के आसपास या 100 ग्राम के आसपास मैंने सत्तू लिया होगा। और अब इसमें भी हम नमक और मंगरेल, अजवाइन ये सब ऐड करेंगे, क्योंकि सत्तू की फिलिंग में ना ये तीनों ज़रूर से पड़ते हैं। तो यहाँ थोड़ा सा मंगरेला ऐड किया मैंने। और अब अजवाइन को क्रश करके ऐड करूँगी। और उसके बाद वहाँ देख सकते हैं साइड में मैंने प्याज, लहसुन, हरी मिर्च को कट करके रखा है, तो उसे भी हम इसमें ऐड करेंगे। और सत्तू की फिलिंग में ना सरसों का तेल ज़रूर से जाता है, उसका बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है कच्चे सरसों तेल का। तो ये ज़रूर से इसमें डलना होता है। और अब इसमें हम वो कटे हुए प्याज वगैरह को डालेंगे। तो सबसे पहले मैं यहाँ पे अचार का मसाला डाल रही हूँ। आम का अचार का मसाला है, जो कि बहुत ही चटपटा स्वाद देता है। और हमारी जो स्टफिंग है ना सत्तू की, वो बहुत ही टेस्टी बनती है इस अचार के मसाले से। और अब यहाँ पे मैं प्याज डालूंगी। तो मैंने 2 प्याज काट के रखे थे, तो एक प्याज की कटिंग में डाल दूंगी और थोड़ा थोड़ा सब बचा लूंगी, क्योंकि बैंगन के भरते में भी हमें डालने हैं। और यहाँ देख सकते हैं मैंने सब थोड़ा थोड़ा डाला है। अब इन्हें अच्छे से हम मिक्स करेंगे।
तो हमारी स्टफिंग ना एकदम अब सूखी सूखी लग रही है, तो इसमें थोड़ा थोड़ा पानी देकर इसे अच्छे से मतलब हल्का सा मॉइस्ट स्टफिंग बनाएंगे। यहाँ देख सकते हैं मैंने थोड़ा सा पानी डाला है और अब देखिए हमारी स्टफिंग बहुत अच्छे से बन गई है। ये हल्की हल्की सी बाइंड होने लगी है। तो इसे हम ज़्यादा पानी देके नहीं बाइंड करते हैं, बस ऐसे ही हल्का भुरभुरी जैसी ये रहती है। और अब इसे भी साइड करेंगे और अब हम बैंगन टमाटर को निकाल लेंगे, क्योंकि ये भी अच्छे से भून गई है। और इसे भी मैंने उलट पलट के अच्छे से सेंक लिया है। देख सकते हैं बैंगन बहुत अच्छे से भून चुकी है। और जो हमने तेल लगाया था ना, उसकी वजह से देखिए छिलके कितने आराम से निकल रहे हैं इसके। हालांकि ये भी बहुत गर्म है, लेकिन वैसे धीरे धीरे करके मैंने छिलके निकाल लिए हैं बैंगन के भी और टमाटर के भी। और अब इसे मैं मैश कर लूँगी। तो चक्कू की हेल्प से मैं पहले मैश कर रही हूँ, क्योंकि अभी ये बहुत गर्म है तो हाथ लगाने में नहीं बन रहा है। तो चक्कू से मैंने इसे काट दिया, थोड़ा सा ठंडा हो जाएगा तो फिर इसे हम हाथों से मैश कर लेंगे। तो इसमें जो हमने मिर्ची और लहसुन वगैरह डाला था ना, तो वो भी बहुत अच्छे से गल गए हैं। और लहसुन को तो इसी में हम मैश कर देंगे, इसे कट करने की ज़रूरत नहीं है हमें। और आप देख सकते हैं अभी भी इससे भाप निकल रही है। तो इसमें मैं अब नमक डालूंगी स्वाद के अनुसार। और जो हमने प्याज लहसुन मिर्ची काट के रखा था उसे भी ऐड करेंगे। और यहाँ मैंने सरसों का तेल डाला है 1 चम्मच के आसपास। और अब ये सब प्याज और हरी मिर्च और लहसुन की कटिंग डालकर इसे अच्छे से मसल लेंगे। तो बैंगन का भरता हमारा एकदम बनकर रेडी हो चुका है। और इसमें ना कच्चे लहसुन प्याज का टेस्ट बहुत अच्छा आता है। अगर आप कच्चा लहसुन प्याज नहीं खाते हो तो प्याज और लहसुन को भून सकते हैं बैंगन का भरता को के ऊपर डालने के लिए। पर हम लोगों के घर में ना कच्चे लहसुन प्याज का फ्लेवर हम लोग को बहुत पसंद आता है, इसलिए हम लोग इसमें कच्चा ही डालते हैं। और देख सकते हैं बैंगन का भरता बनकर रेडी है। अब चलिए हम लिट्टी बना लेते हैं। तो आटा जो है हमारा अच्छे से सेट है। अब इसमें से एक लोई तोड़ेंगे और हम उसे राउंड राउंड करते हुए एकदम कटोरी के शेप में गड्ढा कर लेंगे। और जैसे कि नॉर्मली लिट्टी भरते हैं हम वैसे ही भरेंगे। देख सकते हैं मैं साइड साइड से दबा दबा के इसमें गड्ढा बनाते जा रही हूँ। और अब इसमें हम सत्तू की जो स्टफिंग है ना, उसे एकदम दबा दबा के भर लेंगे, क्योंकि जब तक किसी भी चीज़ में स्टफिंग अच्छे से नहीं भरी होती है ना, उस चीज़ का मज़ा खाने में नहीं उतना आता है। तो यहाँ देख सकते हैं सत्तू की स्टफिंग हमने इस साइड कर ली है। और अब इसमें से हम स्टफिंग को डालेंगे और इसे दबा दबा के भरते जाएंगे और इसके मुंह को बंद करते जाएंगे घुमा घुमा के। अगर स्टफिंग ज़्यादा भी इसमें पड़ जाए ना तो कोई बात नहीं है, क्योंकि हमें ये लिट्टी बेलना नहीं होता है, बस हाथों से ही दबा के हल्का सा चपटा करना होता है। तो हमें बेलने का झंझट नहीं होता है, तो फटने का भी डर बहुत कम ही रहता है इस लिट्टी का। और देख सकते हैं मैंने इसे घुमा घुमा के बंद कर दिया है और इसे हाथों पर ही हल्का सा दबा के हम चपटा कर लेंगे। इसे बेलने की ज़रूरत नहीं है हमें, क्योंकि ये लिट्टी बेल के नहीं बनाई जाती है। बेल कर जो फ्राई करते हैं ना, उसे हम लोग मकुनी बोलते हैं। और यहाँ इसी तरह करके मैं पहले 3 से 4 लिट्टी भर लूँगी। उसके बाद एक साइड गैस पे मैंने कढ़ाई चढ़ा दी है गर्म होने के लिए, और इसमें मैं तेल डाल दूँगी। तो यहाँ देख सकते हैं मैंने फ्राई करने के लिए तेल भी इसमें ऐड कर दिया है। और जैसे ही हल्की सी तेल गरम हो जाने देंगे, गरम हो जाएगी तो ये बनाई हुई लिट्टी इसमें डाल देंगे फ्राई होने के लिए। तो पहले हाई फ्लेम पे ना हम तेल को अच्छा गरम कर लेंगे, उसके बाद गैस का फ्लेम एकदम लो कर देंगे और तब हम लिट्टी डालेंगे। तो यहाँ मैंने तेल को अच्छा गरम किया, उसके बाद लो करके लिट्टी डाल दी है। वैसे थोड़ा देर एक साइड से सिकने देंगे, फिर इसे पलट के हम दूसरे साइड से सिकने देंगे। तो मैं सबको ऐसे घुमाते रहूँगी ताकि इक्वली चारों साइड से ये बहुत अच्छे से सिक जाए। तो लिट्टी को ऐसे डालकर एक साइड छोड़ना नहीं होता है, उसे घुमाते रहिएगा ताकि बराबर सभी चारों तरफ से ये अच्छे से सिक जाए।
तो इस तरह से लिट्टी को ना थोड़ा सा फ्राई करने में टाइम लगता है। और एक साइड से जैसे ही अच्छे से गोल्डन हो गई तो मैंने इसे पलट दिया है, और दूसरे साइड से भी हम इसे थोड़ा सा सेंकने देंगे। तब जब ये लिट्टी ना अच्छे से पक जाती है तो देख सकते हैं ये तेल में ही ऐसे हल्की सी मतलब फट जाती है, मतलब मुंह इसका हल्का सा खुल जाता है। लेकिन फटने का ये मतलब नहीं कि इसकी स्टफिंग बाहर आ जाएगी, इसकी स्टफिंग बिल्कुल बाहर नहीं निकल के आती है। तो बस इसे उलट पलट कर एकदम गोल्डन होने तक हम फ्राई कर लेंगे। और ये बहुत अच्छे से एकदम क्रिस्प और एकदम अंदर तक पक चुकी है। तो इसे थोड़ा सा और हम सिकने देंगे। तो इसे मैं दोनों साइड से अच्छे से पलट कर एकदम गोल्डन होने तक सिकने दूंगी। और ये एकदम खाने में बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी और करारे लगते हैं। इसके आगे ना आपको समोसे कचौड़ी सब फेल लगेंगे, क्योंकि इस सत्तू की जो लिट्टी है ना वो बहुत ज़्यादा ही हम लोगों को टेस्टी लगती है खाने में। अब इसे दोनों साइड से देख सकते हैं इसका कलर एकदम गोल्डन हो चुकी है और बहुत अच्छे से सिक चुकी है। तो अब इसे हम निकाल लेते हैं। तो यहाँ देख सकते हैं मैंने इसे अच्छे से मतलब सेंकने में मैंने बिल्कुल छोड़ के नहीं सेका है, हमेशा चलाते हुए उलटते पलटते हुए ही सेका है, ताकि ये एक साइड से जले नहीं और इक्वली एकदम सेक कर तैयार हो। तो यहाँ अब इसे मैं निकाल लूँगी एक छारे पर। और चलिए अब इसे मैं तोड़ कर भी आपको दिखाती हूँ कि ये कितने ज़्यादा क्रिस्पी और करारे बने हैं। तो यहाँ प्लेट में हमने निकाल ली है लिट्टी को। और लिट्टी फ्राई करने से पहले चलिए आपको एक लिट्टी हम तोड़ के दिखाते हैं। तो यहाँ देख सकते हैं सबसे पहले मैं इसे सर्व करके दिखा रही हूँ, क्योंकि इसके साथ बैंगन का चोखा भी हमने बनाया है। और हमारी प्लेट जो है यहाँ एकदम लग चुकी है। तो ये हमारे यहाँ ना डिनर में या फिर सुबह का ब्रेकफास्ट में कभी भी हम बना के खाते हैं, बहुत ही ज़्यादा हम लोगों को ये पसंद है। और यहाँ देखिए इसे तोड़ रही हूँ मैं, ये कितनी ज़्यादा अंदर से मुलायम और ऊपर से एकदम क्रिस्पी रहती है। तो आई होप कि आज की वीडियो आप लोग को अच्छी लगी हो। वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक और शेयर करना ना भूलें।